नमस्कार साथियों, आप इस समय देख रहे हैं हमारा वाईफाई तीर्थशाला यूट्यूब चैनल। आपका एक भरोसेमंद यूट्यूब चैनल है। तो भैया आपको बता दें, यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लो। डिस्क्रिप्शन में वाईफाई तीर्थशाला टेलीग्राम ग्रुप है, जहां पर कोई मैसेज मुझे छोड़ना हो तो मैं छोड़ देता हूँ, आपके पास डायरेक्ट पहुंच जाता है। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। हार्ट्रोन को लेकर जो वीडियो बनाए हैं, अभी आप लोगों के कॉमेंट जो मैंने देखे हैं, हार्ट्रोन एग्जाम के लिए क्या क्या आपको चीजें चाहिए, कैसा यहाँ पे पैटर्न है। और आपको मैं बता दूं, हार्ट्रोन की नई भर्ती आ चुकी है, उसका वीडियो मैंने बना दिया किन किन पदों पर आई है, ठीक है, वो भी आप देख लीजिए। सबसे पहले तो पर्सन के लिए हार्ट्रोन यूट्यूब चैनल, हमारा जो यूट्यूब चैनल है वाईफाई तीर्थशाला, इसकी प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर आपको मिलेंगे सभी क्वेश्चन एग्जाम में वही मिलेंगे। उसके बाद दूसरा है वाईफाई तीर्थशाला .blogspot.com वेबसाइट लिखिए गूगल में, वहां पर भी आपको हमने क्विज डाल रखी है। डाटा ऑपरेटर की अलग है, अन्य पदों के लिए अलग है, तो वहां से भी आप तैयारी कर सकते हैं। कोशिश करें वीडियो देखिए, जो वीडियो में बताया गया है उससे आसान कुछ नहीं है। और जिन भाइयों ने तैयारी नहीं की, यूट्यूब पे लिखो हाउ तुक्का ट्रिक हार्ट्रोन, ठीक है, हार्ट्रोन तुक्का ट्रिक लिख दो, यूट्यूब पे वीडियो आ जाएगी, वो कर आना, वहां बेड़ा पार आपका, ठीक है। बाकी तैयारी करिए, वो उनके लिए है भाई जो बिल्कुल नहीं पढ़ पाते, ठीक है। और यहां पर कीबोर्ड की बात आती है, कीबोर्ड कौन सा चाहिए? डेल KB 216 कीबोर्ड है डेल का, और वैसे आपको एसर का मिलेगा। बहुत कम चांस होगा आपको वहां पर पुराना कीबोर्ड मिले। अगर आपको पुराना कीबोर्ड दिया जाता है, बटन अच्छे से नहीं चल पा रहे हैं, पहले टेस्ट कीजिए, उसके बाद आपने ये करना है, ठीक है। उसके बाद आपने चेंज करने की रिक्वेस्ट बोलना है एग्जामिनर को, जो एग्जाम नहीं लेगा, चाहे टीचर हो या मैडम हो, कि हमारा ये चल नहीं रहा है, हमें दूसरे पीसी पर बैठा दीजिए, ठीक है। अपने सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट फोटोकॉपी लेके जानी है, जो जो फॉर्म में आपने मेंशन किया, ठीक है। और अपना एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, आधार कार्ड और एक एडमिट कार्ड, ये भी लेके जानी है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी लेके जानी है। एग्जाम अच्छे से करना है। और मेरे पास जो कमेंट आई है कि 12 तारीख का एग्जाम, अगर 12 तारीख से पहले किसी का एग्जाम है तो बच्चा कमेंट करें। अब यहाँ पर कुछ बच्चे पूछते सर कि अल्फाबेट के हिसाब से, अल्फाबेट के हिसाब से नहीं है। 5-6 डिस्ट्रिक्ट फॉर्म थे, बच्चों ने कहीं कहीं भर रखे हैं, तो उसको एडजस्ट किया गया है। यहाँ पे अल्फाबेट सिस्टम कामयाब नहीं हो पाया है, ठीक है। तो ऐसे आपका एग्जाम होगा, और वहां पर ऑनलाइन टेस्ट होगा। कंप्यूटर के पर्सन आएंगे, जो मैं बता रहा हूँ वही आएंगे। यूट्यूब पे देख लो, या हमारी वेबसाइट जो मैंने बताई वहां पे देख लो। इंग्लिश में आएंगे, 4 ऑप्शन आएंगे। 30 नंबर का पर्सन पेपर होगा, 15 नंबर आपको लेने हैं, 15 मिनट आपको उसकी मिलेगी। और जिसको आता हो तो 5-7 मिनट में कर देगा। बाकी हर क्वेश्चन को पढ़ना है, स्किप नहीं करना, उसको सबमिट करना है, चाहे गलत क्यों ना हो। तो कटरी देख लीजिए, जहां जहां जैसे जैसे मैंने बताया वैसे उसको अपना लीजिए। बाकी पर्सन थोड़ा ध्यान से पढ़ना, पर्सन के उत्तर उल्ट फेर हो जाता है जो हमने बता रखा उनमें, लेकिन आएंगे वही, बाहर नहीं मिलेगा आपको भाई। जो बच्चा पढ़ लेगा वो तो मुझे बता भी देगा, ठीक है। जिसका एग्जाम हो जाएगा मुझे आते टेलीग्राम पर बताएगा, ठीक है। तो और कुछ भी उसके बाद आपका टाइपिंग होगा भाई। टाइपिंग भी इंग्लिश में ही होगा, हिंदी में नहीं होगा। कई बच्चे कह रहे हम हिंदी की तैयारी करें, हिंदी में नहीं होगा भाई, ठीक है। 30 में से MCQ आपको 15 ठीक करने हैं। जो छूट प्राप्त श्रेणी है, जैसे SC हो गया, OBC हो गया, आदि हैंडीकैप है, उनको 14 लेने हैं। लेकिन कोशिश करें 30 में से आपको ज्यादा से ज्यादा नंबर मिले, 20, 25, 30/30 ऐसे मिले, इतना याद करो, ये बड़ा फायदा होगा इस चीज का आपको, ठीक है। उसके बाद टाइपिंग में 30 वर्ड पर मिनट जो बच्चा निकाल दे वो पास हो जाएगा। लेकिन उसके बाद पेपर चेक होगा, आपकी कितनी गलतियां हैं, वहां पर कितने बच्चों की मेरिट लिस्ट गई है, टाइपिंग सबसे ज्यादा गई है। ऐसे दोनों पेपर का जो कैलकुलेशन कंबाइन करके, कैलकुलेशन करके जो भी बनेगा वो बनाया जाएगा भाई, ठीक है। दोनों पेपरों जोड़ के आपका स्कोर तैयार किया जाएगा। तो सबसे पहला तरीका, नंबर ज्यादा लोगे तो आपको ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि टाइपिंग में इतना मत्था नहीं मारना पड़ेगा। उसके बाद टाइपिंग स्पीड जितनी ज्यादा करो आप, एक्यूरेसी आपकी जो है 100% रखें। गलतियां एक भी नहीं करके आनी आपने भाई। मैं लिख के दे रहा हूं, अभी बहुत से भाई कह रहे हैं, कुछ यूट्यूब पे देख रहा, कुछ हमारे सेंटर में पढ़ा रहे हैं भाई। हार्ट्रोन को सबसे पहले यूट्यूब पे मैं लेके आया था, आज से नहीं, पहले पढ़ाते पहले भी थे, लेकिन 2016 से इसको यूट्यूब पे ले आया था। मुझे उस टाइम बच्चों की काफी डिमांड थी, जो इंस्टीट्यूट वाले थे हमारे, तो मैंने सेंटर पे पढ़ाना छोड़ दिया था उसके बाद भाई, ठीक है। तो ऑनलाइन चल रहा तब से, और बच्चे 100 नहीं, 200 नहीं, हजारों की संख्या में स्टूडेंट लग चुके हैं भाई। कर्मचारी SETC पास कर चुके हैं, SETC टेस्ट होता है वो भी हमारे यूट्यूब से। तो बिल्कुल यहाँ पे घबराना नहीं, जो मैं बता रहा हूँ आंख बंद करके यही चीज कर देना। कोई माई का लाल आपको लिस्ट से नहीं हटा सकता, लिस्ट में नाम मिलेगा टॉप पे, ये फुल गारंटी है भाई।
कोई गारंटी सेंटर वाला देता, ना ही आपसे फीस ले रहा हूं। फ्री ऑफ कॉस्ट पर्सन देखने हैं, वीडियो पड़ी है यूट्यूब पे, हमारे वाईफाई टीचर देख लो, वेबसाइट पे पड़े हैं नोट्स wifi-टीचशाला.blogspot.com। अगर आपको चाहिए है 200 रुपए पेड गैस क्वेश्चन चाहिए, 200 रुपए के पर्सन मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसका ना आप प्रिंट कर सकते हो, याद करना, प्रिंट नहीं कर सकते हो, शेयर नहीं कर सकते हो, जिस फोन में डाउनलोड करोगे, जिस लैपटॉप में डाउनलोड करोगे, जहां पे आपकी मेल आईडी खुली होगी, जिस मेल आईडी से आप लोग खोलोगे डाउनलोड करोगे, उसी मेल आईडी उस फोन में खुली या लैपटॉप में खुली होनी चाहिए, तब वो खोलेगी। पासवर्ड 1 2 3 है उसका, 200 रुपए चार्ज है उसका। वो अगर आप मेहनत नहीं करना चाहते तो खरीदना, लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट वेबसाइट पे और यूट्यूब पे सब कुछ है, वो आपका भाई देखो, ठीक है। फ्री भी दे दिया, जो बच्चा मेहनत 400 के आसपास पर्सन है, 400 प्लस, वो पढ़ लोगे, पास हो जाओगे, ठीक है। कोशिश करो नंबर ज्यादा लो। और टाइपिंग करनी है, बहुत से भाई कहते सर, कहते 4-5 गलतियां हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं कहता हूं गलती एक भी मत करके आओ, कोई लाइन नहीं छोड़नी है टाइपिंग करते समय, कोई वर्ड नहीं छोड़ना है। जो मैं आपको बता देता हूं, जो पहरा शुरू होता है स्क्रीन पर टेस्ट होना भाई, ठीक है। पीछे स्क्रीन पर हुआ था, लेकिन वही बात एक बच्चे ने कमेंट आया था कि आपको यही नहीं पता कि कैसे टाइपिंग होगा। तो भाई जो हमारे स्टूडेंट है पुराने, उनको तो पता है कि मैं जो तरीका बताता हूं, मैं बताता हूं बच्चे फेल ना हो, दोनों तरह की तैयारी करवाते हैं। स्क्रीन पर होने के ज्यादा चांस है, 98% चांस है, 2% है पेज से देख के टाइपिंग हो। लेकिन मैं आपको ये कहता हूं स्क्रीन पर देख के टाइप करो, एक पेज जब तक पहला एग्जाम नहीं हो जाता वो MS वर्ड में टाइप कर लो देख के, ठीक है। 12 तारीख को एग्जाम होगा, उससे पहले आपका हो 11 को तो मुझे कमेंट कर दो। बाकी 12 की मेरे पास बच्चों की मैसेज आया, 12 का आया है, किसी बच्चे का 11 को, तो मुझे कमेंट। तो जैसे ही पहला एग्जाम होगा स्टूडेंट हमें बता देगा सर ऐसे एग्जाम हुआ है, तो फिर वैसे ही दबा के उठा लेना। अगर चाहते हो वैसा ही सॉफ्टवेयर आप जैसे हार्ट्रॉन में, उसके वो पेड है भाई आपका, वो मेरा नहीं है, किसी और का। डिस्क्रिप्शन में लिंक है mindqtyping.com, उसमें आपको अपना वो भाई कोड डाल देना wifi-टीचशाला, ठीक है। जहाँ पे वो सीरियल नंबर जो मांगेगा ऑनलाइन चलेगा वो, ठीक है, उसमें वो डाल देना, या मुझे स्क्रीनशॉट भेजना सर टेलीग्राम पे, सर हमने इसको पेड ले लिया है, ना नहीं चालू होगा तो कर दें वहाँ पर फोन, या उनको बोल देना फोन करके कि wifi-टीचशाला से हमें देख के इसको इंस्टॉल किया, ऑनलाइन ही होगा ये। बाकी आप वैसे भी काम चला सकते हो, आपके हाथ में है, ठीक है भाई। ये चीजें होगी। और डॉक्यूमेंट आपके पास जो फार्म में भरे, डॉक्यूमेंट ओरिजिनल फोटोकॉपी होनी चाहिए, उसके बगैर आपका फार्म रद्द कर दिया जाएगा। जो चीजें जरूरी है 10वीं 12वीं DMC और आपका डिप्लोमा, ये 3 चीजें बहुत जरूरी है। भले आपने ग्रेजुएशन लगा रखी है, लेकिन आपके +2 अब्सॉल्वेंट के साथ डिप्लोमा है तो वो चल जाएगा, ग्रेजुएशन भले ही आपकी न हो उस टाइम कंप्लीट। और कुछ भी सवाल हो भाई मुझे कमेंट कर दो, जो बता रहा हूँ गाइड डेली वीडियो आएगी, स्पेशल वीडियो आया करेगी, सुबह है शाम जैसे भी होगा, उनको ध्यान से सुनना मेरे भाई, ठीक है। और हीटर एंड फूटर का चक्कर क्या, वो वीडियो देख लेना, टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा अभी। वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर करना, ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी जोड़ें। और जो भाई पहले टेस्ट पास कर चुके हैं वो कमेंट में जरूर लिखे, ताकि जो हमारे नए स्टूडेंट आए हैं उनका भी हौसला बढ़े। हमारा जो wifi-टीचशाला यूट्यूब चैनल है, ये आपको बिल्कुल सच बताता है, निष्पक्ष बताते हैं मार्टन के लिए। चाहे आधी रात से मेरे से कुछ पूछ लिया जाए तो बच्चे पता है, अब फार्म से लेकर उनकी ज्वाइनिंग तक 4-4 5-5 साल हो गए, 6-6 साल हो गए बच्चों को, किसी को 8-8 साल हो गए। अगर कोई दिक्कत आती है आज भी मेरे से कॉन्टेक्ट कर लेते, सर ये दिक्कत आ रही है। तो बिल्कुल भाई, जब तक जिंदा है आपके साथ रहेंगे, कोई समस्या आपकी नौकरी में आएगी तो भी सपोर्ट करेंगे, आपको सही रास्ते बताएंगे। लेकिन नौकरी करनी होगी आपने, और अच्छी नौकरी है। गवर्नमेंट जॉब के बाद यही नौकरी आती है। किसी को पैसे नहीं देना, किसी को रोल नंबर मत देना कि वो मंत्री उसको रोल नंबर दे दे। जो स्टूडेंट मेरा रह गया वो किसी के तलवे नहीं चाटे हुए, सीधा हिसाब यो है। मेहनत करो, पेपर पास नहीं हो पा रहा है, तैयारी कर रहे हो, कोई कमी है मेरे से बात करो, मैं बताऊंगा आपकी कमी कहाँ पर, वहां से आपको ऐसे उस चीज को उठाना है, ठीक है। तो टेलीग्राम ID डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम ग्रुप उसको ज्वाइन करो। तो भाई अच्छे से तैयारी करो, सब लग जाओगे, बहुत वैकेंसी आती है, ठीक है। वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब